क्या आपने कभी यह सोचा है कि फूंकने के बाद इतनी खांसी क्यों आती है? अब यह मत सोचना कि यह मैं क्यों पूछ रहा हूं। तो दरअसल हमारी रेस्पिरेटरी सिस्टम यानी सांस की नलियां, ट्रैकिया और ब्रोंकुलर और छोटे छोटे बाल जैसी चीजें जिसे सीलियां कहते हैं, उससे ढकी होती हैं। म्यूकस हमारा सुपर हीरो है जो धूल, कीटाणु जैसे हानिकारक चीजों को फंसा है और सीलियां उन चीजों को बाहर निकाल देती है। लेकिन जब कोई इंसान फूंकता है, केमिकल्स अपने अंदर खींचता है, ये केमिकल्स हमारे सीलिया को या तो डैमेज कर देते हैं या तो अधमरा कर देते हैं और नतीजा वो हानिकारक चीजें फंसी रह जाती हैं। और उन चीजों को बाहर निकालने के लिए हमारा शरीर खांसी का हल्ला मचा देता है।